दोस्तों आज की वीडियो में बात कर रहे हैं एम्ब्रोडिल एस सिरप के बारे में, जो कि खांसी की समस्या को ठीक करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। जैसे दोस्तों आपको जो है किसी प्रकार की खांसी, यानी बहुत दिनों से खांसी ठीक नहीं हो रहा है, तो ऐसे में डॉक्टर जो इस एम्ब्रोडिल एस सिरप को यूज करवाते हैं, क्योंकि यह सिरप जो खांसी की हर प्रकार की समस्या को ठीक करने में बहुत ही अच्छा वर्क करता है और इसका जो बहुत ही अच्छा रिजल्ट भी हमें देखने को मिलता है। और इस सिरप जो नॉर्मली एक अडल्ट व्यक्ति को 5 ml से लेकर 10 ml तक यूज कराया जाता है। दिन भर में 2 बार या फिर 3 बार भी इस्तेमाल कराया जाता है। और अधिक जानकारी के लिए आप चाहें तो डॉक्टर से भी कंसल्ट कर सकते हैं। और अब आज के लिए बस इतना ही। ऐसे ही दवा की नई नई जानकारी के लिए आप जो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक को प्रेस कर लें। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले दिन अगले दवा के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।